एक बार बिल्ली और खरगोश ने तय किया कि वे दौड़ लगाएंगे, जो पहले पेड़ तक पहुंचेगा वही जीतेगा। खरगोश फुर्तीला था, तो उसने तेजी से दौड़ शुरू की। बिल्ली ने धीरे धीरे कदम बढ़ाए, पर बीच में एक पेड़ पर चढ़कर शॉर्टकट ले लिया। खरगोश नीचे से दौड़ता रहा, और जब मंजिल पर पहुंचा, देखा बिल्ली पहले से वहां बैठी है। खरगोश हैरान हुआ। तू यहां कैसे? बिल्ली हंसकर बोली, दिमाग भी काम आता है, सिर्फ पैर नहीं। खरगोश मुस्कुराया। अगली बार मैं भी सोच समझ कर दौड़ूंगा। दोनों हंसे और पेड़ के नीचे बैठकर दोस्ती का मजा लेने लगे।